हेलो दोस्तों, मैं हूं दाऊद। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज में। आज जानकारी लेंगे मैकबेरी एलएस सिरप के बारे में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए बिना देरी किए वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, इस वीडियो में जानकारी लेंगे मैकबेरी एलएस सिरप के कंपोजिशन क्या है, इसके यूज़ बेनिफिट क्या हैं, इसके प्राइस क्या हैं, इसके डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में सारी जानकारी लेंगे। दोस्तों, बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो देखें, जिससे सही जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, मैकबेरी एलएस सिरप को मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जो 100 ml के पैक में आता है, जिसका प्राइस आप देख सकते हैं 99 रुपया 75 पैसा है। दोस्तों, यह सिरप आसानी से आपको किसी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी। दोस्तों, यह सिरप मई 2021 में मैन्युफैक्चरिंग किया गया है, जिसका एक्सपायरी डेट अक्टूबर 2022 तक है। दोस्तों, इस सिरप को लेते समय एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें। दोस्तों, एक ध्यान देने वाली बात यह है कि आप देख सकते हैं यह सिरप शेड्यूल एच ड्रग्स के कैटेगरी में आता है। इसका इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें लीवोसाल्बुटामोल 1 mg, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, ग्वाइनफेंसिन 50 mg ड्रग्स के साल्ट मिले होते हैं। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे यूज़ और बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, इस सिरप के यूज की बात करें तो मैकबेरी एलएस बलगम वाली खांसी से राहत पहुंचाती है। अगर आपको बलगम वाली खांसी हो रही है तो इन कंडीशन में आप इस मैकबेरी एलएस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा काम करता है। यह सिरप गाढ़े बलगम यानी कफ को पतला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है और खांसी भी कम आती है। दोस्तों, इस सिरप में 3 दवाओं का मिश्रण होता है। लीवोसाल्बुटामोल दोस्तों वायु मार्गों की मांसपेशियों को आराम देकर और वायु मार्गों को विस्तृत करके काम करता है। दूसरा है दोस्तों ग्वाइफेंसिन, जो बलगम यानी कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और सांस नली से बाहर निकालने में भी मदद करता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। एम्ब्रोक्सोल बलगम यानी कफ को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसने में आसानी होती है। दोस्तों, मैकबेरी एलएस सिरप एलर्जी के लक्षणों को दूर करने के लिए भी यूज किया जाता है, जैसे कि आँखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना और गले में जलन होना आदि से राहत देती है। दोस्तों, आप देख सकते हैं यह सिरप शुगर फ्री में आता है। जिन लोगों को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है वे लोग भी मैकबेरी एलएस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए इस मेडिसिन का यूज डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके डोज के बारे में। दोस्तों, डोज की बात करें तो डोज पेशेंट के एज और वेट के कंडीशन के हिसाब से अलग अलग होता है। 2 से 5 साल तक के बच्चों को 2.5 ml यानी 2.5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर 3 टाइम या सुबह शाम दोपहर दिया जा सकता है। 6 साल से 11 साल तक के बच्चों को 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर डोज को बढ़ाया जा सकता है। 12 साल से ऊपर के लोगों को 5 to 10 ml सुबह शाम दे सकते हैं।
दोस्तों अब जानकारी लेंगे साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों अगर आपको इस सिरप से एलर्जी या ओवरडोज होने पर कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि मितली आना, डायरिया यानी दस्त, पेट खराब होना, पेट में दर्द होना, एलर्जिक रिएक्शन, चक्कर आना, सिर दर्द, शरीर पर लाल लाल चकत्ते होना हो सकता है। ऐसी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल ना करें और तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों ये थी सारी जानकारी मैकबेरी एलएस सिरप के बारे में। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कर सकते हैं। दोस्तों मैं इसी तरह वीडियो लाता रहता हूं। बस आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ।